Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज लघुचाप सृष्टि होगा आसब बार्ता स्पष्टता एने कौन कहूँ पाणीपाग विभाग केउं सब जिला को सतर्क सूचना सबकिछि डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही भिडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज लघुचाप उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सहित अधिक घनीभूत हो दक्षिण पश्चिम और यार पार्श्ववर्ती पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर उत्तर तमिलनाडु दक्षिण आंध्रप्रदेश उपकूल अंचल अवपात परिणत होइछे। परवर्ती समय उत्तर तमिलनाडु पुडुचेरी और दक्षिण आंध्रप्रदेश उपकूल आड़क आसिब। यार प्रभाव में आसंता 24 घंटा मध्य पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी कंधमाल कलाहांडी और नवरंगपुर जिलार किछि अंचल में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हेबार संभावना रही है। तेज आसंता 25 तारिख बेलू बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि बोली पाणीपाग विशेषज्ञ कहते। सेपरि दक्षिण अंडमान सागर अंचल में आज एक घूर्णिबलय सक्रिय रही कहुई। तेज पाणीपाग विभाग यहाँ किसी सूचना देना। 1999 अक्टोबर 28 और 29 महाबात्या उपकूल ओडिशा को छारखार कर देइथिला। चलित वर्ष महाबात्या को 26 वर्ष पुरुवा बेले एसन पुणी अक्टोबर 28 और 29 तारिख बात्या संभावना छनका बसाइलाणी। अक्टोबर 25 बेलू बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो समुद्र पाग अनुकूल थिबारु संभाव्य लघुचाप घनीभूत होई बात्या जहाँकि बड़ बात्यार रूप नहीं पारे बोली अमेरिका पाणीपाग संस्था जीएफएस पूर्वानुमान करिछि। आउ किछि मॉडल बात्या जहाँकि छोट बात्या बोली आकलन करिसेंते हेले भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी यहाँ पर किछि स्पष्ट करिनाही। मॉडल गुड़िकर आकलन भिन्न भिन्न थिबारु सामुद्रिक झड़ उपर स्पष्ट आकलन करा जाई पारुनी। संभाव्य लघुचाप केते दूर घनीभूत हेबो केते प्रभाव रहिबो केउं आड़को गति करिबो एवं केउंठी स्थलभाग अतिक्रम करिबो एवं सामुद्रिक झड़ रूप नेब कि नहीं ताहा स्पष्ट आकलन करा जाई परिबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ संदीप पट्टनायक कहते। से कहते दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रत्यावर्तन करिछि। उत्तर पूर्व मौसुमी वायु शक्तिशाली होउछि। नवेम्बर शेष पर्यंत उत्तर बंगोपसागर और दक्षिण बंगोपसागर में पछुक पछ लघुचाप सृष्टि होवार संकेत मिलुछि। दक्षिण चाइना सागर अवपात किंबा गभीर अवपातर किछि अंश दक्षिण अंडमान सागर दक्षिण पूर्व बंगोपसागर अंचल को 25 तारिख बेलू आसब। तेज लघुचाप सृष्टि हो उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर से समय अरब सागर में आउ गोटे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संकेत मिलुछि। किछि मॉडल बात्या आकलन करथिबा बेले आउ किछि मॉडल बात्या संक्रांत में स्पष्ट करि पारु नाहांती। लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होला परे सामुद्रिक झड़ पर स्पष्ट आकलन करा जाई पारे बोली कहिछि पाणीपाग विभाग। सेपटे संभाव्य बात्यार मुकाबला निमंते कृषि विभागर प्रस्तुति बैठक। संभाव्य वर्षा और यार मुकाबला निमंते कृषि विभागर एक प्रस्तुति बैठक कृषि विभाग प्रमुख सचिव डॉक्टर अरविंद कुमार पाढ़ी अध्यक्षतार आज अनुष्ठित हो जाए। बैठक में कृषि निर्देशक श्री शुभम सक्सेना भारतीय पाणीपाग निर्देशिका श्रीमती मनोरमा महांती ओयूटी डीन डॉक्टर प्रसन्नजीत मिश्र जोग देते। पाणीपाग विभाग सूचना अनुଯାयी एजावत राज्य में संभाव्य बात्यार कौन सूचना नहीं किंतु दक्षिण पश्चिम मौसुमी प्रत्यावर्तन कारण सामयिक भाव राज्यर किसी स्थान में विक्षिप्त वर्षा होवार संभावना रही और विशेषकर उपकूल ओडिशार किसी स्थान में वज्रपात होवार संभावना रही। तदनुଯାयी चाषी मानक पाणीपाग विभाग परामर्श को अनुपालन करने कृषि सचिव डॉक्टर पाढ़ी अनुरोध करते। चलित खरीफ ऋतु में जून 1 रु सेप्टेम्बर 30 मध्य राज्य में 100% वर्षा साधारण भाव होइछे एवं एही कारणरू भल फसल अमल आशा कराଯାଉଛି। चाषी भाई भौणी माने कौनसी प्रकार विभ्रांतिकर तथ्य शुणी भयभीत न हेबाकू विभाग पक्षरु परामर्श दिया जाइछि। आवश्यक स्थले चाषी माने 1553 नंबर रे जोगाजोग करिपरिबे किंबा निकटस्थ आंचलिक कृषि गवेषणा केन्द्र कृषि अधिकारी को जोगाजोग करिपरिबे। बैठक में बहु विभागीय वरिष्ठ अधिकारी वृंद उपस्थित रहिथिले।